सब्सक्राइब कीजिए नईम टेक्निकल टीवी को और प्रेस कीजिए बेल आइकन को ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आपको टाइम पर मिल सके। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू द नईम टेक्निकल टीवी। मेरा नाम है नईम शहजाद और आप मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं नईम टेक्निकल टीवी। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही इम्पोर्टेंट और ज़बरदस्त होने जा रही है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको रेफ्रिजरेटर का एवापोरेटर, जिसको चैम्बर भी कहते हैं, फ्रीज़र भी कहते हैं, वो बनाने का तरीका डिटेल के साथ बताऊंगा। वीडियो को आपने एंड तक देखना है। इसके अलावा दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें, ताकि इस तरह की मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले आपको मिलती रहें। और अगर आप पहले से ही मेरे सब्सक्राइबर हैं तो तहे दिल से आपका शुक्रगुजार हूँ। तो जी दोस्तों, मेरे पास है ये पेल का रेफ्रिजरेटर और इसका मैंने जो है एवापोरेटर वो ऑलरेडी निकाल रखा है, जैसे कि ये आपको नज़र भी आ रहा है। ठीक है, ये टोटल आर पार आपको दिख रहा है क्लियर। ठीक है, यानी कि हमने इसको ऑलरेडी रिमूव कर रखा है। और इसी तरह ये आप बैक साइड से भी इसका व्यू मुलाहिज़ा फरमा लें। इसकी हमने नीचे की जो है ना शीट नहीं बदलनी, और उसकी वजह दोस्तों ये है कि नीचे की जो इसकी शीट है वो काफ़ी फ्रेश है। ठीक है, और इसका हम जो है ना इसलिए इसको रिप्लेस नहीं करेंगे। उसकी वजह ये है कि ऊपर वाला जो फ्रीज़र है उसमें उन्होंने छुरियाँ मार के इसको डैमेज कर लिया था। बाकी ये नीचे की बहुत फ्रेश है, इसलिए हम इसको रिप्लेस नहीं कर रहे। यही वजह है कि हम ऊपर का सिर्फ फ्रीज़र बॉक्स जो है ना वो मतलब चेंज कर रहे हैं। और नीचे एक वाले को लगाना कोई मुश्किल भी नहीं है। यहाँ से ये 2 होल हुए होते हैं, मैं भी आपको मतलब ना कंफर्म कर देता हूँ। ये 2 होल हुए होते हैं, यहाँ से मतलब वो बाहर की तरफ निकाल दिए जाते हैं इस जगह से, ये जैसे आपको नज़र आ रहा है। और 4 स्क्रू लगे होते हैं, तो ये नीचे की शीट यानी कि प्लेट फिक्स हो जाती है। तो असल जो फनकारी है ऊपर वाले ही फ्रीज़र पे होती है। तो इस तरीके से दोस्तों हमने इसको टर्न किया हुआ है। ठीक है, बिल्कुल इसकी पैमाइश के हिसाब से जैसे आपको नज़र आ रहा है। इसको दोस्तों किसी भी पाइप के ऊपर आप रख के ईज़िली टर्न कर सकते हैं, बिल्कुल भी डैमेज नहीं होता, कोई इसमें दिक्कत नहीं होती है। ठीक है, यहाँ से आप देख सकते हैं किस तरीके से ये गुलाई से टर्न हुआ है। और इसी तरह से दोस्तों मतलब ये आप देख सकते हैं कि हमने ऊपर टेपिंग भी की हुई है। इसकी वजह यह है कि जो हम इसके ऊपर लिक्विड फोम केमिकल डालेंगे वो इसको डैमेज ना कर सके, और इसको पानी वगैरह जो है मॉइस्चर वो भी डैमेज ना कर सके। तो नालियों के ऊपर हमने पाइपिंग के ऊपर जो है वो टेपिंग कर रखी है, जैसे कि आपको वाज़े तौर पे दिखाई दे रहा है। ठीक है दोस्तों, तो ये भी आपने लगा लेना है। इसी तरह यहाँ पे दोस्तों एक ये प्लास्टिक की शीट रख लेनी है। यहाँ पे जो स्पेस होता है ये आपको अंदर वाली साइड से भी दिखा दिया। जब हम केमिकल फॉर्म अंदर डालेंगे लिक्विड फॉर्म में, तो वो उभर के यहाँ तक आ जाएगा और वो ऊपर दाग बन जाता है। इसी तरह ये ड्रेन का भी जो है इसको भी हम ऊपर टेप लगा देंगे या कुछ इस तरह का, ताकि जो उसका फॉर्म है वो फूल के अंदर की तरफ ना आ जाए। ठीक है, क्योंकि वो स्पॉट बना देता है, यानी कि दाग वो फिर मुश्किल से उतरता है। ठीक है दोस्तों, तो ये 2-3 चीज़ें थी जो गाइड करने वाली आपको बताएं। इसी तरह ये दोस्तों ये इसकी लेफ़्ट और राइट की ये प्लास्टिक शीट्स जहाँ पे हम यानी कि अपनी वो शेल्फ लगाते हैं, जालियाँ वगैरह होती हैं जो हम यहाँ पे लगाते हैं, ये स्पॉट बनी होती है, आपको नज़र आ रहा है। तो यहाँ से मैं आपको दिखा भी देता हूँ। तो ये यहाँ से हमने इसको भी रिमूव किया हुआ है। ठीक है, अगर ये रिमूव नहीं भी करते हैं, ये नहीं भी निकालते हैं, तब भी बन जाता है। लेकिन इस तरीके से दोस्तों ज़्यादा फिनिशिंग आती है, जो तरीका मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। तो ये इस तरीके से हमने इसकी टर्निंग तो ऑलरेडी की हुई है इसी के हिसाब से। तो अब हम इसको ये प्लास्टिक की जो शीट्स हैं इसकी राइट और लेफ़्ट की, इसको हम फ्रीज़र के साथ फिक्स करके बैठा देंगे। और जैसे आपको नज़र आ रहा है, ये आप देख सकते हैं, ये बाकायदा तौर पे यहाँ पे कट बने होते हैं, इसके खांचे बने होते हैं, ये एक्यूरेट वहीं पे आपने फिक्स कर लेना है। और यही वजह इसको हमने बाहर निकाल के इसीलिए रखा हुआ है शीट्स को, कि यहाँ पे आप इसको हर लिहाज से एडजस्ट कर सकते हैं ईज़िली। वरना ये राइट और लेफ़्ट की जो शीट्स हैं ये इनको निकालना बहुत ज़रूरी भी नहीं है, लेकिन ज़्यादा फिनिशिंग के साथ अगर काम करना है तो आप इसको रिमूव कर लें। इसको इस तरह से हम दोस्तों इसको अभी फिक्स कर देंगे और इसके ऊपर भी हम टैपिंग कर देंगे
यानी कि स्पेस हमने ज़ीरो कर देना है कहीं से भी, ताकि इसका लिक्विड फॉर्म जो भी आपको मैंने शुरू में भी दिखाया और आगे तो आपको दिखाना ही दिखाना है, ताकि वो उभर के अंदर की तरफ ना आ सके। तो जी व्यूवर्स, आप देख सकते हैं ये अपनी शेप में आ चुका है। ये पूरा अब एक बॉक्स की शक्ल बन गई है और इसको हम अभी टेपिंग की मदद से कवर करेंगे। इस तरह से आप इसका 1/3 हिस्सा जो है वो ऊपर फ्रीज़र वाली साइड पे लगाएंगे और जो चौथाई हिस्सा है वो आपने जनाब ऊपर छोड़ना है, जो प्लास्टिक वाली शीट की तरफ आपने फोल्ड कर देना है। आप यहाँ पे एल्युमिनियम टेप यानी कि सिल्वर टेप भी जिसको कहते हैं वो भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, उसका भी बेहतरीन रिज़ल्ट है। दोस्तों वीडियो को आपने एंड तक देखना है, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है, अहम तरीन वीडियो है, ठीक है, काफ़ी इंटरेस्टिंग काम है और आप इजीली बना सकते हैं एवापोरेटर न्यू, कोई इसमें दिक्कत नहीं है। आप एक दफ़ा ट्राई करेंगे तो इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम आपको काफ़ी बेहतरी महसूस होगी अपने काम में। अगर आप ऑलरेडी ये बनाते हैं तो बहुत अच्छी बात है, और अगर आप नहीं बनाते तो आप अल्लाह का नाम लेके शुरू कर दे बनाना, इंशाल्लाह कोई दिक्कत नहीं है। एक आध दफ़ा आपकी थोड़ी कम फिनिशिंग आएगी, सेकंड टाइम थर्ड टाइम आप बेहतर से बेहतर होते चले जाएंगे, फिर आप जो है ना बग़ैर झिझक के ये कर लिया करेंगे। कोई भी काम करना दोस्तों करने से ही आता है, ठीक है, तो बाकी अल्लाह ताला मदद करने वाला है। इंसान इरादा करे, अल्लाह ताला उसकी मदद फरमाता है। तो आपने दोस्तों इसको अभी एंड तक देखना है, मैं आपको काफ़ी डिटेल से इसको दिखा रहा हूँ और समझाऊँगा भी इंशाल्लाह, तो आप इजीली इसको बना सकते हैं। इस तरह से दोस्तों हमने इसको एक साइड पे कवर्ड अप कर दिया है टेप से, इसी तरह अब हम दूसरी साइड को भी करेंगे। इसके अलावा दोस्तों मैं आपका बहुत बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि आप मेरे चैनल को देख रहे हैं, इतना प्यार दे रहे हैं, इतनी सपोर्ट दे रहे हैं और मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर रहे हैं, ठीक है, और आप कमेंट भी कर रहे हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपके तामुन का बहुत बहुत शुक्रिया। आपका मैं बेहद मशकूर हूँ जो आप इतना ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हैं। व्यूवर्स, मेरी भी कोशिश होती है कि मैं आप लोगों को बेहतर से बेहतर वीडियो बनाकर पेश करूं। वीडियो आपको अच्छी लगे दोस्तों तो आप इसको लाइक कर दिया करें, शेयर कर दिया करें और प्यारे प्यारे कमेंट भी कर दिया करें। इस तरह से दोस्तों अब हमने इसको भी टेपिंग करके पैक कर दिया है। अब ये है दोस्तों आपकी अपर साइड जो छत की तरफ से इंस्टॉल होनी है और ये आपकी ड्रेन साइड जो कि नीचे की तरफ। अच्छा दोस्तों, यहाँ पे एक बात और भी बता दूं कि हमारी अब जो हम नया फ्रीज़र लेके आए ये प्लेट, इसकी ड्रेन बिल्कुल दरमियान में सेंटर में, जबकि इसकी जेन्युइन जो थी वो एक साइड पे थी, तो इसके लिए भी हमें अल्ट्रेशन करनी पड़ेगी। अब वो हम सेंटर में होल करके फ्लेक्सिबल पाइप के ज़रिए नई ड्रेन उतार सकते हैं या XYZ कुछ भी। बहरहाल आपको ये फ्रीज़र का कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, बाकी जो काम करने वाले हैं वो कोई ना कोई जुगाड़ कर ही लेते हैं, ठीक है, और अल्ट्रेशन करनी ही पड़ती है। जब हम चीज़ को रिप्लेस करते हैं तो हमें अल्ट्रेशन की नौबत ज़रूर आती है। इस तरह से दोस्तों हमने इसको अंदर फिट कर दिया है और अब अंदर ये आप देख सकते हैं कि अंदर टोटल मुकम्मल तौर पे ये अपनी जगह पे फिक्स नहीं हुआ, जो कि अंदर अभी आधी इंच अंदर जाना है। ये आप देख सकते हैं, ये इस तरह से स्पेस जो नज़र आ रहा है इसको हमने अभी पीछे से पुश करना है।
अपने किसी दोस्त, साथी, हेल्पर, शागिर्द की मदद से आपने अपने सीनियर की मदद से, जूनियर की मदद से इसको पुश करवाना है। जैसे आपको ये नज़र आ रहा है, धीरे धीरे इसको एक बंदा इधर से देखेगा, एक बंदा पीछे से प्यार से इसको पुश करेगा, और जब वो अपनी जगह पे फिक्स हो जाएगा तो आपने इसको ओके की रिपोर्ट दे देनी है, यानी कि डन हो गया जी। जैसे आपको ये नज़र आ रहा है। अब एक जो है वो दोस्त मेरा पीछे से इसको पुश कर रहा है और मैं यहाँ से देख रहा हूँ और साथ वीडियो भी बना रहा हूँ। अब जब ये अंदर अच्छी तरह से फिट हो जाएगा, ये देख सकते हैं आप, ये अब उसने पुश किया और ये अपनी जगह पे ऊपर से भी बैठ गया है। इस तरह से हमने इसको अच्छे तरीके से पैक करना है, गैप मिनिमम करने की कोशिश करनी है, बीच में गैप ना हो। और यहाँ से आप देखें असल चीज़ जो यहाँ से है, ठीक है, ये वाली मैं बात कर रहा था। जब आप ये शीट्स राइट और लेफ़्ट की निकाल के बाहर इसको जब आप इंस्टॉल करते हैं तो ये यहाँ पे गैप नहीं आता, ये फिनिशिंग आती है। और यही चीज़ है जो आपकी चीज़ को, आपके काम को जेन्युइन शो करती है, ठीक है। ये वाली साइड अब अगर दोस्तों हम इसकी पूरी शीट बैक साइड की रिमूव करते हैं तो बिल्कुल जेन्युइन हो जाना था, लेकिन वजह यह है कि नीचे की जो है इसकी प्लेट हमें रिप्लेस ही नहीं कर रहे हैं क्योंकि वो बिल्कुल फ्रेश थी, तो कस्टमर के ऊपर भी खर्चा कम आए, इसलिए हम इसको मजबूरन ऊपर का सिर्फ कर रहे हैं। अदरवाइज़ अगर आपने पूरा चैम्बर जो है ना रिप्लेस करना हो तो आप पीछे की पूरी शीट रिमूव करें और उसकी सक्शन लाइन वगैरह, रिटर्न का जो पाइप होता है टोटल कंसील्ड कर दें, आपका काम बिल्कुल जेन्युइन हो जाएगा। अब इस तरह से दोस्तों को नीचे कोई कपड़ा या गत्ता बिछा के आप इसको उल्टा कर लें। दरवाज़े आप खोल भी सकते हैं, खोल लें तो ज़्यादा बेहतर है, ठीक है दोस्तों, ताकि स्क्रैच ना आए। इस तरीके से आप इसको लिटा लें। अब दोस्तों यहाँ पे हमने ये जो अंदर स्पेस है इसमें हमने लिक्विड फॉर्म जो फोम आता है, थर्मोपोल केमिकल प्लस माइनस ब्लैक और वाइट शेप में, ब्लैक और वाइट कलर में होता है, ठीक है, इजीली अपनी पार्ट्स की शॉप से अवेलेबल होता है, वो डालेंगे मिक्स करके। और इस तरह से दोस्तों ये सक्शन का पाइप हम इसको प्रॉपर समेट के मेंटेन करके इसको हम नीचे तक ले आएंगे। अगर हम ये पूरी शीट दोस्तों उतारते तो उसमें बहुत अच्छी फिनिशिंग भी आनी थी और ये सक्शन का पाइप नीचे छुप जाना था, लेकिन मैं आपको ऑलरेडी क्लियर कर चुका हूँ कि उसकी वजह यह है कि नीचे की इसकी प्लेट ओके है, जिसको हम रिप्लेस नहीं कर रहे। वैसे यहाँ से सक्शन का पाइप यहाँ से जनाब कंसील्ड ही आना था, ठीक है, यहाँ से कंसील्ड आके ये वाला जो पाइप है इस जगह से कंसील्ड आता और जनाब यहाँ से जो उसकी ये जेन्युइन सक्शन निकल रही है यहीं से वो पार हो जाता और ऊपर ये पूरी साबुत शीट लग जाती तो ये बिल्कुल जेन्युइन फॉर्म में आ जाना था। लेकिन यहाँ पे कंडीशन कुछ और है दोस्तों कि इसकी नीचे की प्लेट जो है वो फ्रेश है और ऊपर वो छुरियाँ चाकू यूज़ करके उन्होंने ख़राब की है, इसलिए सिर्फ ये ऊपर का हिस्सा हो रहा है। बहरहाल जो टेक्निक है वो ऊपर वाले ही पोर्शन पे यूज़ करनी होती है, नीचे तो 4 स्क्रू होते हैं, कोई इशू नहीं है। अब दोस्तों ये केमिकल है वो बोतल में मेरे पास, उसको हमने मिक्स करना है एक ही जितनी वॉल्यूम के साथ, यानी कि जो उसकी क्वांटिटी लेनी है इस तरह से आप इसको नाप के, जैसे कि ये मेरे पास स्प्रे पेंट का ढक्कन है, कैप है, उसके अंदर मैंने अभी ये ब्लैक वाला 1 कप ये डाल दिया। अब इसी तरह दोस्तों दूसरी बोतल में मेरे पास ये वाइट कलर में, यानी कि ये जैसे आपकी इपॉक्सी डिपॉक्सी प्लस माइनस होती है इसी तरह ये भी प्लस माइनस होता है। इनको आपस में जो ही आप मिक्स करोगे तो ये आधे मिनट के अंदर अंदर फूल जाएगा जितना इसने फूलना है, तो इसलिए इनको सेपरेट रखना पड़ता है, इलादा ही रखना पड़ता है। ईज़िली आपके स्पेयर पार्ट की शॉप के ऊपर ये अवेलेबल होता है, ठीक है। इस तरह से आपने इसको अलग अलग रखना होता है और जब यूज़ करने लगें तो आपने इसको हम वज़न यानी कि एक जैसी क्वांटिटी लेनी है और इस तरह से आपने इसको मिक्स कर लेना है। फिर किसी आप चीज़ की मदद से इसको थोड़ा अच्छी तरह फेंट लें और फ़ौरन से इसको फिर उसमें जहाँ से आपने थर्मोपोल निकाला जो खड्डा बना हुआ है उसके अंदर आप फिल कर दें। तो ये अभी आप देखेंगे भी कि ये किस तरीके से उबर के फूल के ऊपर आ जाता है और वो स्पेस भर जाता है। इस तरह से हम इसको इसके अंदर डाल देंगे और अभी आप देखेंगे कि ये आधे मिनट के अंदर अंदर ये फूल के ऊपर आ जाएगा और फिर काफ़ी सख्त भी हो जाएगा, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा प्रैक्टिकल करके। बाकायदा आरी की मदद से वो फिर कटेगा, सख्त हो जाता है काफ़ी।
तो आपने दोस्तों कम से कम इन जो अंदर के ये खड्डे हैं इनमें जो है ना ये लिक्विड फोम यही इस्तेमाल करना है। इसमें आपने कोई चूरा नहीं भरना। ये आप देख सकते हैं कि आप उबर के ये ऊपर आ रहा है। अब ये पीछे से मुकम्मल तौर पे उसको फिल करता हुआ आ रहा है उस गैप को, सही है, और वो दोबारा अपनी जेन्युइन हालत में आ जाएगा। यहाँ पे आपने दोस्तों कोई जो स्क्रैप वाला जो निकला हुआ पहले वाला जो चूरा है फोम का, थर्मोपोल का, वो नहीं इस्तेमाल करना, उससे टेम्परेचर बहुत मुतासर होता है। आप कोशिश करें वैसे पूरे का पूरा ही आप लिक्विड फोम इस्तेमाल करें। कॉस्ट तो बढ़ती है लेकिन रिज़ल्ट बहुत अच्छा आता है, टेम्परेचर अच्छा आता है। लेकिन फिर भी अगर आप ऊपर थोड़ा सा चूरा डाल भी देते हैं तो काम चल जाता है। बहरहाल मैं आपको नहीं उसका मशवरा दूंगा कि आप ऐसा करें। आप हो सके तो पूरे का पूरा केमिकल इस्तेमाल करें। अभी आप ये देख सकते हैं दोस्तों कैसे ये हार्ड हो चुका है, ये देख सकते हैं आप। अब ये बिल्कुल अपनी ओरिजिनल हालत में आ गया है। इसी तरह दोस्तों मैंने आपको ऑलरेडी जैसे वजाहत की थी कि ये पूरे का पूरा नहीं बन रहा, सिर्फ ऊपर का फ्रीज़र बन रहा है। इसलिए अब दोस्तों यहाँ पे हमने जो शीट की कटिंग कर रखी है, यहाँ से अब हम मज़ीद कट देंगे, इसको एक कट देंगे यहाँ पे, और वहाँ से हम अपनी ये सक्शन का पाइप पास करवाएंगे। वैसे ही अब ये कंडेंसर के पीछे आ जाएगा तो नज़र नहीं आना इसने, लेकिन फिर भी मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा कि अगर नीचे वाली प्लेट की भी कंडीशन अच्छी नहीं है तो आप पूरा एवापोरेटर रिप्लेस करें और ये पूरी शीट उतार के करें। इंशाल्लाह मेरे पास जब दोबारा मौका मिलेगा मुझे वीडियो बनाने का, जब इस तरह का कोई काम आएगा तो मैं आपको पूरी शीट के साथ भी दिखा दूंगा। एक्चुअली मैंने ये वीडियो पहले बनाई थी दोस्तों, पूरी वो वीडियो थी, बस वो अपलोडिंग के दौरान पता नहीं कैसे वो करप्ट हो गई, तो वो दोस्तों फिर वीडियो जो है वो मुझसे मिस हो गई। मैंने बहुत कोशिश की उसको रिकवर करने की, अपने एक फ्रेंड की भी हेल्प ली, लेकिन वो अनफॉर्चुनेटली वो रिकवर नहीं हो सकी। तो अब ये वीडियो मैं आपके लिए लेके आया हूँ। इस तरह से दोस्तों हम इसको यहाँ पे इंसुलेशन का पीस लगा के इसको टेपिंग कर देंगे ताकि ये वाइब्रेशन की वजह से डैमेज ना हो जाए, ठीक है। तो इसको यहाँ से प्रोटेक्ट करेगी, सेफ करेगी ये इंसुलेशन, और इसको हम यहाँ से कट से पास कर लेंगे। तो ये दोस्तों टेप इंसुलेशन के ऊपर लग चुकी है, यानी कि यहाँ से इसकी सेफ्टी हमने कर ली है। अब इस तरीके से हम इसको टर्न आउट करके यहाँ पे फिक्स कर देंगे। इसी तरह दोस्तों अब हम ये जो दो पाइप ऊपर से आ रहे हैं इनको नीचे वाली पोर्शन की रेफ्रिजरेटर पोर्शन के जो प्लेट के दोनों पाइप हैं इन और आउट के, उसके साथ दोस्तों इसको हम कनेक्ट कर देंगे, ब्रेजिंग करके आपस में जोड़ देंगे। यहाँ पे चूँकि ये प्लास्टिक का नीचे बॉक्स है तो इसके नीचे हम एहतियातन ये लोहे की शीट रख लेंगे ताकि ब्रेजिंग के दौरान ये डैमेज ना हो, मेल्ट ना हो जाए। चूँकि प्लास्टिक है तो वो हीट की वजह से पिघल सकता है, तो इसकी सेफ्टी कर लेंगे हम। अब दोस्तों ये पाइप हम इस तरीके से इसमें कम से कम आधी इंच इसके अंदर पुश कर लेंगे और दोनों पाइप्स को ब्रेजिंग कर देंगे। यहाँ पे कॉपर की ही ब्रेजिंग होती है क्योंकि आगे ये 2, 3, 4 इंच के जो टुकड़े हैं ये कॉपर के हैं और पीछे सिल्वर है, ठीक है। तो कंपनी की तरफ से ऑलरेडी वो ब्रेजिंग हुए हैं। हमारी जो ब्रेजिंग है वो कॉपर की है, ठीक है दोस्तों। अब इसी तरह दोस्तों हम दूसरे पाइप को भी ब्रेजिंग कर देंगे।
तो जी दोस्तों, ब्रेजिंग का काम हो गया कंप्लीट, ये आप देख सकते हैं। अब हमने इसके अंदर केमिकल डालना है। अब इस हिस्से में भी हम दोस्तों ये सेम वही प्रोसीजर अप्लाई करेंगे जैसे पहले आपको दिखाया है। केमिकल को हमने मिक्स किया है और इस तरीके से इसके अंदर इस स्पेस में भी हम फिल कर देंगे। आप ये देख सकते हैं किस तरीके से ये नीचे से फिल होता हुआ ऊपर आ रहा है। अब दोस्तों जो आगे प्रोसीजर रह गया है, जो ये फ्रीज़र की ये बैक साइड आप देख रहे हैं, बेहतर यही है कि हम इसमें पूरे का पूरा केमिकल ही फिल करें, उससे बहुत अच्छा रिज़ल्ट आएगा टेम्परेचर। लेकिन मेरे पास इस वक्त मतलब कम है केमिकल, तो मैं थोड़ा बहुत जो है वो स्क्रैप निकला हुआ जो उसका चूरा है वो भी यूज़ करूँगा। लेकिन मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा कि आप टोटल एंड टोटल जो है वो केमिकल यूज़ करें, ठीक है, उससे रिज़ल्ट बहुत अच्छा आएगा। ये थोड़ा सा जो सतह से ऊपर हो गया, ज़्यादा डल गया था, तो इसको हम अभी वहाँ से काट के यहाँ पे डाल देते हैं। तो दोस्तों आई होप कि आपको ये बात समझ आ रही होगी। अब ये जो मौजूदा स्पेस रह गया बाकी, जहाँ पे ये पूरे पे आपको ब्राउन कलर की टेप नज़र आ रही है, यहाँ पे भी आप पूरे का पूरा अगर ये केमिकल ही डालें तो ये बहुत अच्छा रिज़ल्ट आएगा, यानी कि टेम्परेचर बहुत अच्छा आएगा, इंसुलेट हो जाएगा अच्छे तरीके से, टेम्परेचर जो है वो लूज़ नहीं होगा, जितनी कूलिंग होगी वो अंदर सेफ़ रहेगी। तो इस तरीके से आप कोशिश करें कि ना ही करें, ठीक है। मेरे पास इत्तेफाक से इस वक्त जो है वो केमिकल कम है, वो पूरा नहीं हो पाएगा, तो इसलिए मैं ये यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। लेकिन कोशिश करें कि आप इसको पूरे का पूरा केमिकल ही यूज़ करें। लेकिन अगर आप ये बहुत चूरा हुआ जैसे ये है, बहुत बारीक वाला यूज़ कर भी लेते हैं तो कोई मज़ायका नहीं है। लेकिन मैं इसलिए आपको बार बार ये बोल रहा हूँ कि हो सकता है कि कुछ मेरे दोस्त जो हैं वो इसके ऊपर एतराज़ करें, इसलिए मैं ऑलरेडी जो है ना वो ये बात बोल रहा हूँ आपको। आपका दिल माने तो ऐसे यूज़ कर लें इस तरीके से, अदरवाइज़ आप पूरा केमिकल डालें। अब दोस्तों ये चूँकि मेरे पास कम क्वांटिटी में है, तो इस तरीके से मैं इसको डाल के ऐसे आपस में इनको ये कवर्ड अप हो जाएंगे और आपस में मर्ज होके जुड़ जाएंगे। इस तरीके से दोस्तों हम इसमें अब केमिकल डाल के, ठीक है, जब आपको अंदाज़ा हो जाएगा मैंने अच्छी तरीके से इसमें फिलिंग कर दी है केमिकल की, आप ऊपर फिर शीट को बिठा के ऊपर कोई वेट रख दें, कोई लकड़ी की प्लाई वगैरह कोई इस तरह की चीज़ रख दें। जैसे मेरे पास ये छोटा सा ये मौजूद है लकड़ी वो पटरा, ठीक है, तो वो मैं रख के इसको फिक्स कर दूँगा। इस तरीके से दोस्तों ये फूल के ऊपर आ जाएगा और ये प्लेट आपस में थर्मोपोल के यानी कि उस केमिकल के साथ अच्छी तरह चिपक जाएगी। और ये आपको बाकायदा यहाँ से गर्म भी फील होगी जब आप हाथ लगाएंगे, ठीक है। तो गर्म होने का मतलब ये है कि केमिकल ऊपर तक पहुँच चुका। और इस तरह आप इसको उंगली की मदद से नॉक करके, जैसे दरवाजे को हम दस्तक देते हैं, इस तरह चेक भी कर सकते हैं। अगर वो फिल हो जाएगा तो उसमें आवाज़ कुछ और आएगी भारी भारी, वरना वो खाली खाली सी आवाज़ आएगी। इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं। अब इसी तरह ये बैक साइड का ये कवर हम लगा देंगे और उसको स्क्रू लगा देंगे। अब ये दोस्तों आप अंदर से देख लें इसकी फिनिशिंग। यहाँ से ड्रेन का जो मसला था ये सेंटर में है, जबकि इसकी पहले वाली जेन्युइन वो एक साइड पे थी। तो अब दोस्तों इसमें मैं मतलब नीचे डायरेक्ट होल मार के इसमें एक फ्लेक्सिबल पाइप की अल्ट्रेशन कर दूँगा, ठीक है। तो ये थी दोस्तों फ्रीज़र की वीडियो। इसको हमने आपको बनाने का तरीका डिटेल से दिखाया है। आई होप कि ये आपको पसंद भी आया होगा, ठीक है। तो वीडियो आपको अच्छी लगी हो दोस्तों तो आपने इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, शेयर करना है, कमेंट करना है और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना है, ताकि इस तरह के मज़ीद अच्छी आने वाली वीडियो आपको टाइम पर मिलती रहें। इजाज़त दीजिए अपने दोस्त नईम शहजाद को, दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हामी व नासिर।